जी अस्सलाम वालेकुम। तुसी वेखदे हो यूट्यूब चैनल। मैं तुहाडा इमरान पसवाल हाजी चक। असी जनाब अज एक डेरे ते आए हैं, इत्थे विजिट करां ते इन्हां कोल माशाअल्लाह जानवर ने गोश्त वाले। इन्हां दी जेहड़ी इन्हां दा एक तरतीब है उहदे हवाले नाल तुहाडे नाल जेहड़ी गलबात सारी शेयर करनी है। मारो जी पहले कैमरा इधर लियावो। हाँ माशाअल्लाह जानवर वेखो, तुहाडी जनाब तबीयत खुश होवेगी। ये सारे जेहड़े ने इन्होंने छोटे खरीदते ने, कोई महीनों के होंगे ने। सही जी सारे विखाओ। वंडे का जो सिस्टम है इन्हों का वह भी सुक्का है। इन्होंने इहदे अगे आ जो नेड़े लियावो जी, यह कख जे वेख लो। इन्हों ती इन्हों का वजन जोड़ा मणा के हिसाब से बनता है। इधर अगे लियावो ए सैड से। यह हुण 3 बच्चे ने। इन्हों के जनाब कहते ने वा उत्ते मंजी ढा लो। मंजी की भी नहीं लोड़, उत्ते आप लम्बे पै जाओ। इतनी कोई इन्हों की कंड जी बनी है। इन्होंने ये डेरा जो बनाया तुहानू नाल दसदे भी चलीए गलबात सारी। इस गोश्त वास्ते तैयार होंगे ने सारे जानवर। इन्होंने माशाअल्लाह जेडे ने गोश्त वास्ते रखे ने। इन्हों का वजन बना के छोटे खरीदते ने, अगू इन्हों तैयार करके इन्हों को जेडे ने दुकाना वाले खरीद के खड़ते ने सारे। तकरीबन एक जड़ा अच्छा जानवर है, सारे सोहने ने माशाअल्लाह। इधर जेडे ने वो छोटे ने तरहते ने पे। असी जनाब उन्होंने जड़ा पूछया है सारा वा वीडियो असी बनानी। उन्होंने कहा जी बिल्कुल बनाओ। दूसरा, अगर कोई पाकिस्तानी भरा इत्थे काम करना चाहे तो बिल्कुल कर सकता। अपना डेरा किराए ते लै ले, बहुत सौखा काम है इत्थे। हुण इन्हें डके ने गोश्त वाले जानवर ने जड़ा इन्हें के सट्टे ने पट्ठे छट्ठे, वो वंडा भी पानी वाला सिस्टम इन्हें लाए है। बाकी फिर पहले कोई सरमाया भी होना चाहिए तुहाडे कोले। पैसे जेडे ने वो तो जरूरी ने, कोई भी काम करने वास्ते तुहाडे कोल पैसे होने चाहिए ने।